हेलो एवरीवन, हम दिखा रहे हैं आपको विक्स वेपर अब। ये विक्स वेपर अब खांसी जुकाम के 6 सिम्टम से हमें राहत देती है। और ये 25 ml की पैकिंग और इसकी MRP 109 रुपये है। इसको अप्लाई करना होता है हेड पे, चेस्ट पे, गले पे, गर्दन पे। इसको अप्लाई करके मसाज की जाती है तथा गरम सेक किया जाता है, जिससे क्या ये स्किन में आसानी से एब्जॉर्ब हो जाती है और छोटे बच्चों को तुरंत राहत दिलाती है। ये छोटे बच्चों में सर्दी खांसी जुकाम होने पर चेस्ट इन सभी जगह मसाज की जाती सबसे अच्छी दवा है। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, फॉलो करें।